कभी भी पत्थर पर खाना बनाते वक्त ये गलती मत करना, वरना खाने के लिए बचोगे ही नहीं। दरअसल पत्थर के ऊपर खाना बनाना एक बहुत पुराना ट्रेडिशन है और आज भी कैंपर्स इसका यूज करते हैं। लेकिन हादसे तब होते हैं जब आप गलत पत्थर चुन लेते हो, जैसे कि गीले या फिर नदी के आसपास के पत्थर जिनमें अक्सर पानी ट्रैप रहता है। और इसीलिए जब ऐसे पत्थर गर्म होते हैं तो अंदर ट्रैप पानी भाप बनकर प्रेशर बनाने लगता है और फिर प्रेशर बढ़ते बढ़ते अचानक से पत्थर फट जाता है, जिसके टुकड़े अगर सिर या गले में लग गए तो बेफालतू मारे जाओगे। क्या मतलब?